साले तू यहाँ दुकान में बैठा है और वहाँ भाव का ट्रैक्टर पानी में पलट गया। क्या बात कर रहा है? तो फिर साला यहाँ पे तो दूर दूर तक के भाव का ट्रैक्टर नहीं दिख रहा है। अब वो तो साले अंदर है, रुक यहीं पे मैं निकाल के ला रहा हूँ उसको। ला तो। ये तो रहा ट्रैक्टर। इसीलिए ना ये भाऊ इससे परेशान है। ये साला छोटा सा खिलौना लाया और तालाब में डुबा दिया और बोलता है कि ट्रैक्टर डूब गया।